ये नॉच होते हैं, नॉचेस को निकालो, पीछे निकालो और ये ऊपर की तरफ इस बैटरी को खींच लो। ठीक है, तो बैटरी को निकालने के बाद ठीक है आपको क्या करना है, अभी इसे देखो, अभी इसको मैंने एडाप्टर भी निकाल दिया और बैटरी भी निकाल दिया। ये जो यहाँ पे इसका जो पावर स्विच है, इसको हमने 20 सेकेंड्स के लिए दबा के रखना है। ठीक है, देखो अब ये 20 सेकेंड्स के लिए मैं दबा के रखता हूँ। इसका मतलब क्या होता है, ठीक है, इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ। फॉर एग्जांपल ये एक मदरबोर्ड है, ठीक है, तो देखिए इस मदरबोर्ड पर जितने भी कैपेसिटर्स होते हैं, ठीक है, तो हर कैपेसिटर में कुछ ना कुछ करंट जो होता है वो स्टोर होता है। ठीक है, तो जब मैं ये पावर स्विच जब मैं इसका प्रेस करता हूँ 20 सेकेंड तक, तो होता क्या है, जितने भी ये कैपेसिटर्स हैं इस मदरबोर्ड पे, जितने भी कैपेसिटर्स हैं, तो उसमें जो स्टोर जो करंट है वो करंट क्या हो जाता है, रिलीज़ हो जाता है, वो पर्ज हो जाता है। ठीक है, इससे आपका जो मदरबोर्ड है वो रीसेट हो जाता है। ठीक है, तो रीसेट हो जाने के बाद वापस से आपको क्या करना है, इसको एक बार जो इसका जो अडेप्टर है, अभी बैटरी नहीं लगा तो भी चलेगा, इसको अडेप्टर लगाओ। अडेप्टर लगाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये एलईडी ग्लो होना चाहिए। ठीक है, इसको ऑन करके देखो। ठीक है, मैंने इसको प्रेस किया लेकिन तब भी ये ऑन नहीं हो रहा है। ठीक है, तो अभी भी ऑन नहीं हो रहा है, तो हमें क्या करना है, अभी इस लैपटॉप को जो है वो डिसअसेंबल करना होगा चेकिंग के लिए कि अभी इसके अंदर जो है वो प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, मैंने अभी इसका जो बैटरी है वो बैटरी मैंने निकाल के रखा साइड में। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको खोलना शुरू कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे हार्ड डिस्क का ये स्क्रू होता है। ठीक है, उसको मैंने निकाल दिया। ठीक है, उसके बाद ये जो डीवीडी राइटर है उसका यहाँ पे स्क्रू होता है। ठीक है, ये जो है स्क्रू, देखिए स्क्रू उसका निकल गया, इसको बाज में रख देते हैं और ये जो डीवीडी राइटर जो है इसको बाहर खींचेंगे तो ये निकल आएगा। ठीक है, यहाँ पे मैंने इसका जो डीवीडी राइटर है वो निकाल दिया। ठीक है, उसके बाद अभी एक एक करके इसके जो स्क्रू जो है वो निकाल देते हैं। ओके, तो इसके जो स्क्रू जो है सारे निकल गए। तो साइड में मैं एक बार देख लेता हूँ मैं अच्छे से, कोई स्क्रू इसके अंदर रह तो नहीं गया। सारे स्क्रू आपको चेक कर लेने हैं, कोई भी स्क्रू रहना नहीं चाहिए।
ठीक है। तो अभी जो है इसका कीबोर्ड निकालना होगा। ठीक, ये कीबोर्ड के नॉचेस होते हैं यहाँ पे। ठीक है, एक कीबोर्ड में मैंने निकाल दिया। उसके बाद अभी इसके ऊपर जो स्क्रू है ऊपर की तरफ, देखिए ये स्क्रू भी आपको निकाल देना है। उसके बाद जो स्ट्रिप होती है, पावर स्विच, उसके बाद टच पैड, ठीक है, तो इन्हें निकाल देना है। ठीक है, निकालने के बाद अभी देखिए एक बार देख लो अच्छे से, कहीं कोई स्क्रू यहाँ पे रह तो नहीं गया। ठीक है, और अभी आपको क्या करना होगा, ठीक है, तो अभी जो है यहाँ पे आप देख सकते हो, आप ये जो है ठीक है, ठीक है, ये पाम रेस्ट जो है वो निकल आएगा। ठीक है, यहाँ पे जो है वो ठीक है, ये पाम रेस्ट जो है वो निकल गया है। ठीक है, तो देखिए अभी यहाँ पे जो है आपके सामने ये मदरबोर्ड है यहाँ पे। ठीक है, और अभी सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, जैसे कि मैं सारे वीडियोस में आपको बताते रहता हूँ कि एक बार इसके जो कनेक्शन, मदरबोर्ड को पहले निकाल लो। ठीक है, ये पावर का यहाँ पे है, ये मैंने यहाँ पे निकाल दिया। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ये स्ट्रिप निकाल दी इस सब बोर्ड की। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ये इसका देखिए, यहाँ पे भी ये डीवीडी राइटर के लिए यहाँ पे सब बोर्ड दिया है। यहाँ पे जो स्क्रूज है, पहले जो आपको स्क्रू दिखाई देते हैं वो स्क्रू निकाल लीजिए। उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले का जो कनेक्टर है उसको निकाल लें। ठीक है, डिस्प्ले का कनेक्टर है।
मैंने स्क्रू निकाल लिया। देखिए अभी हमें क्या करना होगा, ये जो है यहाँ पे जैसे कि मैंने डीवी राइडर का कनेक्टर बोला था, इसको निकाल लो, निकाल के साइड में रखना होगा आपको। उसके बाद ये मदरबोर्ड आपका जो है वो निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो अभी ये जो है इसको मैं थोड़ा साइड में रख देता हूँ।